ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो देखो सभी ट्रैक्टर खेत के मेड़े पर खड़े हुए हैं। और देखो बच्चों, बीच खेत में यहाँ पर तो गड्ढे खुदे हुए हैं मिट्टी ले जाने वाले। और देखो ये सभी ट्रैक्टरों ने अपनी ट्रॉलियों को बीच खेत में लगा दिया है गड्ढों के पास। अरे वाह, देखो बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर ने भी देखो गड्ढे के आगे लगा दिया ट्रॉली को। और बच्चों ये वाले ट्रैक्टर ने भी बच्चों, और देखो ये वाले ट्रैक्टर ने भी, और देखो ये वाले ट्रैक्टर ने भी। और बच्चों देखो सभी ट्रैक्टरों के फावले देखो यहाँ पर रखे हुए हैं। अरे वाह, और देखो बच्चों सभी ट्रैक्टर बिगड़ ड्राइवर के खेत पर आ गए हैं अपना पी चलकर। अरे वाह, और देखो बच्चों, पहले ये वाले ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली में हम ये वाले गड्ढे से भरेंगे जो कि बच्चों बीच खेत में गड्ढे खुदे हुए हैं। ये देखो, इनसे मिट्टी लेकर जाएंगे ये सभी ट्रैक्टर। चलो पहले बच्चों ये वाले ट्रैक्टर के पीछे हम ट्रॉली में यहाँ से मिट्टी भरेंगे। अरे वाह, देखो तो सही बच्चों, कितने बढ़िया से ये वाले ट्रैक्टर के पीछे हमने ट्रॉली में मिट्टी को भर दिया। और देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर यहाँ से जाएगा। चलो ट्रैक्टर तुम यहाँ से जाओ। अरे वाह, देखो बच्चों, देखो ये वाले ट्रैक्टर तो खेत के मेड़े पर ही खड़े हैं। अरे वाह, और देखो ये वाले ट्रैक्टर की बारी। चलो इसमें भी मिट्टी भरेंगे ट्रॉली में। अरे वाह, देखो बच्चों, कितने बढ़िया से इसमें मिट्टी को भरेंगे हम। ये देखो, अरे वाह बच्चों, देखो तो सही, हमने तो ये वाले ट्रैक्टर के पीछे भी ट्रॉली में मिट्टी को भर दिया। और देखो ये वाला ट्रैक्टर यहाँ से चला जाएगा। चलो ट्रैक्टर तुम भी जाओ मेड़े को पार कर कर। अरे वाह बच्चों, देखो एक और खेत के मेड़े को पार कर कर ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों ये वाले ट्रैक्टर की बारी। चलो इसमें मिट्टी भरेंगे। अरे बच्चों देखो, हम ट्रॉली को भर रहे थे और देखो इसकी ट्रॉली खुल गई थी। चलो इसको लगाएंगे और दोबारा से मिट्टी भरेंगे। अरे वाह, देखो बच्चों, कितने बढ़िया से ये वाले ट्रैक्टर के पीछे ट्रॉली में मिट्टी को भर दिया ये वाले गड्ढे से। और देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी मेड़े को पार कर कर यहाँ से जाएगा। चलो ट्रैक्टर जाओ। अरे वाह बच्चों, देखो चला गया यहाँ से एक और ट्रैक्टर। अब देखो बच्चों यहाँ पर एक और ट्रैक्टर है। अरे वाह, देखो बच्चों, इसमें मिट्टी भरेंगे हम ट्रॉली में। बच्चों फावले से देखो कितने बढ़िया से मिट्टी भर देंगे। अरे वाह, देखो बच्चों, ये वाले ट्रैक्टर के पीछे भी ट्रॉली में मिट्टी को भर दिया। और देखो ये वाला ट्रैक्टर भी मेड़े को पार करता हुआ चला जाएगा। चलो ट्रैक्टर तुम यहाँ से जाओ। अरे वाह बच्चों, एक ट्रैक्टर और चला गया। अब देखो बच्चों यहाँ पर एक और ट्रैक्टर है। और देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी अपनी ट्रॉली में मिट्टी लेकर जाने वाला है यहाँ से। अरे वाह, देखो बच्चों, कितने बढ़िया से हम इसमें मिट्टी को भर दिए हैं। और देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी मेड़े को पार करता हुआ यहाँ से चला जाएगा। चलो ट्रैक्टर। अरे वाह बच्चों, देखो चले गए इस मेड़े से सभी ट्रैक्टर मिट्टी लेकर यहाँ से। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।